तो जदों साडा अखीरला सवास आ गया, मौत का एंड पॉइंट आ गया, तो सानूं कोई भी रख नहीं सकता। चंगे भलिਆਂ ਨੂੰ हार्ट अटैक आ जाते। तो ये जी सस्टेनेबिलिटी है, ये जो सैल्फ अपने आप को महसूस करके कि कुदरत नाल इस तरह रहना है कि सब लई योग हवा होए, सब लई योग पानी होए, सब लई योग खुराक होए, तो एक इकालजी का सोशल लीडरशिप विच अगला स्टैप है। जदों असीं इस गल नूं शुरू किया, मेरे तो पहला भी बहुत सारे वीरां ने शुरू किया होया सी, जिन्होंने भाई चमकौर सिंह बैठे ने, वो शायद मेरे तो पहला में लगे होंगे। तो ये अपने निजी तौर पर लगे हुए सन, इस तरह का ये होना चाहिए, क्योंकि मैं एक बाबा हाँ, मैं एक संस्था, मैं एक इंस्टीट्यूशन हाँ, मैं इस तरह में सोचांगा। तो मैं इस तरह सोचते जो मैं देखा कि सब कुछ कितों कितों फुटफॉल्स आ रहे हैं। अगर हैवी मैटल का फुटफॉल है, कितों आ रहे हैं? अगर पेस्टिसाइड के पॉइजन है, फुटफॉल कितों आ रहे हैं? अगर असीं जिहड़ा हत्थीं काम करके अपनी बॉडी की फिजीक नूं सैट रखते सां, सवेरे सूरज चढ़ने नाल खेत में चले जाते सां ते शाम नूं हनेरे होण तो बाद ही खेत चों आउंदे सां, ये क्यों गायब हो गए? एक दिन च ते होया नहीं। ना ये सब कुछ साडी एनर्जी जे सी तां कित्थों क्रिएट हुंदी सी? जदों असीं एक बॉडी चों ओवरी चों ओवरलैप हुंदे सां, बाहर आउंदे सां, जन्म लैंदे सां, तां अंदरले पासे जिहड़ी साडी सैचुरेटेड कंडीशन सी, बाहर आके जिहड़ी नेचर दे नाल अटैच हुंदी सी, और उस तो बाद नेचर दे नाल जैसी अगन उधर मैं तैसी बाहर माया, माया अगन सब एको जेही करता खेल रचाया। तो इन्ने आर्टिफिशियल क्यों हो गए यार? ये काम करने को मुसीबत समझने लग पे, मैं काम कर नहीं यार, मैं इन्ना पढ़िया होया, मैंने कुर्सी की नौकरी चाहिए। कुर्सी सिर्फ सेटिंग लगी है, ये नौकरी लिए नहीं है, पर असी बना लिया। इस सब कुछ के पिछे चलद्या हालात ये ने कि जो 2 लाख रुपया तनख्वाह लैके अपने बच्चे की परवरिश करता, बच्चे वो भी अपने माँ बाप के कोई रिस्पैक्ट नहीं करते। तो जो 2 लाख कर्जे के जो नपया होया, वो अपने बच्चे की परवरिश करता, वो भी वही जी ने। तो दोनों च क्वालिटी की डिस्टर्बेंस आई है। तो सोशल लीडरशिप की केड़ी क्वालिटी है जी सानू चंगी नहीं लग रही? क्योंकि तुम यंग एज हो, तुम इस गल फेस कर रहे हो, फिर नजर मारे हो अपने आप के शीशे मूहरे खड़ के, मिल्खा सिंह तुहाडे अंदर जागेगा, फिर तुहाडे अंदर कोई बाबा खड़ा होएगा, हो सकता है तुहाडे लिए कोई राम होवे, हो सकता है तुहाडे लिए बाबा दीप सिंह होवे। फिर तुसीं उस चीज़ दे विच रिस्पॉन्सिबिलिटी देखोगे जिहड़ी किसी वेले हुंदी सी, और ये किसी वेले एक कंडीशन जिहड़ी सी जिंदगी जिहड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती सी। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ इमोशन ਜਿਹੜੇ ਸਨ रोमांटिक तो अगां नहीं सन होंदे, रोमांस तो अगां जाके भटकते नहीं सन। अज गौर करके देखना, रोमांस तुहानूं की दे रहा है कि तुहाडे अंदर ये चेतना जाग रही है कि मैं इस समाज का वो लीडर हाँ जिन्हें अपने माँ बाप को लैके सीनियर्स को यह कुछ सीखा हुआ है, या यह कुछ मेरा पहले लिए बेनीफिशियल है, मेरे लिए बेनिफिट्स नहीं है। तो नजर मारोगे, एक साधन नजर आएगा कि पैसा वसीला हो सकता है, पैसा जिंदगी नहीं हो सकती। एनवायरमेंट जिंदगी देगी, मनुख तो बिना किसी को करेंसी नहीं, सबकी जिंदगी उस तरह रिप्रोडक्टिव कंडीशन भी चल रही, सब कुछ चल रहा है। जिथे जिथे जाके असी ओजोन लेयर को नुकसान पहुँचा रहे हैं, एनवायरमेंट का नुकसान हो रहा है, और जिथे जिथे जाके असी अपनी डाइट को नुकसान कर रहे हैं, असी नुकसान भोग रहे हैं। हर जगह पर नजर आएगा जेड़ा पानी साड़ी जिंदगी में पवित्रता देंदा सी, बुढ़े नाले तो लैके गंदे दरिया जिहड़े बनने शुरू हो गए। किसी वेले इन्हां दे नामां नाल पवित्रता लगती सी, कारण की हो गया कि लीडरशिप गायब हो गई। इत्थे जिहड़ी सोशल लीडरशिप है, जिहदी कंट्रीब्यूशन पैनी है, जिन्हें तुसीं बैठे हो, तुहाडे चेहरे की स्माइलिंग मैनूं दस रही तुसीं किदां नाल सोच रहे हो, तुहाडे चेहरे की संसैरिटी मैनूं दस रही है तुसीं किस तरह नाल फॉलो कर रहे हो। ताकि मेरी ड्यूटी बनती है कि तुहाडे चेहरे का जिहड़ा हासा है तुहानूं जिम्मेवार बनाए, क्योंकि आई एम सोशल लीडर, मैं एक सियाना जिम्मेवार हाँ। मैनूं पता है मेरी धी दे कोल अकल होनी चाहिए, बेवकूफ का नहीं, क्योंकि बेवकूफ का किसी को पसंद नहीं है।
मेरे पुत्र को दूरदृष्टता होनी चाहिए, मूर्खता वाला हासा नहीं। मैनू ये समझ है तो ये भी कंट्रीब्यूशन है। इन्हों दानश्वर लोग बेपरवाही कहते सन कि बेपरवाह सदा रंग हर है जा को पार स्वामी, जिन्हों अपने मालिक ने विश्वास है वो कदे भी बोलता नहीं, वो जानता है। अल्टीमेटली जित एनवायरमेंट की होनी। अगर तुम रावण के श्री राम को देखोगे, रावण को उस वेले की टैक्नीक की सब तो सुप्रीम क्वालिटी सी जिन्हें अज असीं आर्टिफिशियल कंसर्न से काम कर रहे हैं, पर जितया कौन? श्री राम किहदे नाल जागरण नाल। और सब तो ज़्यादा योगदान की शाबाशी ने लिखारो ने, मैनू नहीं पता पर मैं विश्वास रखना अगर मिथ के भी कुछ किया गया तो साढ़े मॉरल कंटेंट लिखा गया। तो साडा मकसद है मॉरल वैल्यूज, साडा मकसद है एथिक कॉन्सेप्ट। अगर मेरे को एथिक कॉन्सेप्ट नहीं तो मैंने कॉलेज का योगदान नहीं लगूगा पैसे राही लुट रहे हैं। पर जे मेरे को एथिक कंटेंट होएगा, मैं सोचांगा एडी वड्डी बिल्डिंग कली मेरी फीस नाल नहीं बनी। ये महल के सब का योगदान है, इन्होंने सोशल लीडरशिप। तो ये जी सोशल लीडरशिप है, इन्हें सारा दुकान कितों तक करता है। मैं जानना क्योंकि मैं लोकल रहने वाला। एक बार सूए के नाल दरख्त लगे हुए सन, एक ऐसी परिवार नाल संबंधित दीदी सी कि वो दरख्त में वढ़ी जाए तो कोल जट का जो खेत सी पानी लाता सन, वो बोल रहा कहता तेन संग नहीं होती, कहता लकड़ वड्डी जानी, वो कहते तेरे बाप ही है। तो कुदरती मैं उत्थे गया, मैं बेबे फिर तेरे बाप ही है भी तू वड्डी जानी, कभी सरकार दी है। मैं कहा की गल सरकार तेरी कली दी है। तो ये किते ना किते जी साडी कंट्रीब्यूशन है, जी साडी चेतना का पद्धर है, जो साडा ज्ञान का पद्धर है, ये इस कदर हो गया कि सरकार का मतलब लुट लो तो हालात साढ़े सामने नहीं। तो किते ना किते अगर असीं एनवायरनमेंट इकोलॉजी को समझना है तो सानू सोशल सिस्टम हर जगह पे सेविंग कंसर्न बनाना पड़ेगा। जब ये सेविंग कंसर्न जुड़ते जाएंगे तो एक गल याद रखियो, जो तुरे हो कले हो, पर जो कारवा बन जाएगा फिर गुरु गोबिंद सिंह का रूप नजर आएगा। वाह गोबिंद सिंह आपके बचेगा। तो ये जी ताकत है, ये जी कंट्रीब्यूशन है ग्रास रूट के, असल ये सब तो वड्डी है। उस वेले भी कुदरत जीती, अज भी कुदरत जीतेगी। अल्टीमेटली कुदरत का इसका अगला वर्जन है जिन्होंने स्पेस कहते हैं। बहुत बार मेरी डिस्कशन चलती रहती है हाई एक्सीलेंस नॉर्मल कंडीशन। मेरी कोशिश होती है कि जितने भी कुछ जैसा है वो अपनी डिप्रेशन को बाहर निकले। विजय मारिया इन्ने पैसे ने तो वो नहीं मरिया तो असीं एवं प्रदूषण करने क्यों है। तो जे साडे घर में बैंक वाला, क्योंकि कर्जा देने वाला होर है लैन वाला होर, तो मेरे इन्होंने दो हाथ होंगे रहते हैं। मैं फिर उन्होंने कहना होता कि यार की कर रहे हो तुम कहते बड़े बंदे को प्रदूषण के राह पर तोड़ रहे हो, एक चंगी ड्यूटी है। तो किते ना किते ये साडे डिप्रैशन ने इस करके होंगे ने कि जो पैसे वरतने उस वे अभी इकनॉमिक्स में पढ़ते ही। इकनॉमिक्स का मतलब समझ लिया स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी पढ़नी नहीं पढ़ाओ, एक घर की इकनॉमिक्स है जिन्होंने ग्रास रूट इकनॉमिक्स कहते हैं। एक घर की सिविलाइजेशन है जिन्हें सब तो पहले थोड़ी सिंचाई हो गया जाता है। एक तो घर का धर्म है जिसमें सही गल पढ़ो तो वो सासी गल फंड ने सारिया संस्थावां सासी गल करना शुरू कर इतों तक कि NGO पूरी कंट्रीब्यूशन लेना है। और दुखान ये बन गया कि आज अगर उस NGO के लिए 100 तरह के सवाल खड़े कर रखे तो ये तो जे बचा जा सकता है, जे कोई बचा सकता है तो मैं बचा सकता क्योंकि मैं सोशल लीडर हाँ। एक मैं का मतलब गुरमीत सिंह नहीं है, दूसरी सारे ये चेतना सारे अगर कंट्रीब्यूट करोगे तो सब पंजाब होने का मान करोगे, देश होने का मान करोगे, कुल संसार होने का मान करोगे। चलदे मन लीजिए साड़ी गल नहीं सुनी जानी। मैं अपना विश्वास नहीं गवाया, मैं कॉपरेशन के लिए साथ देता रहा। मेरे को कॉपरेट वाली इन्नी वैल्यू है, इन्ना एसेट है, ये कोई मायना नहीं रखता।
क्योंकि किन्ने के असर करे तो ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਹੋਰ ਬੜਾ ਕੁਝ ਕੀ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਤੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਮੇਰਾ ਸਬਜੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਬਜੈਕਟ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿੰਦਾ ਹਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਜਿਉਣ ਦੇਵਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ ਲਾਵਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਇਹ ਅਖੀਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਹੁੰਦਾ ਮੰਗਲ ਗ੍ਰਹਿ ਵਾਂਗ ਕੁਦਰਤ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੇ ਰੱਬ ਨੇ ਮੰਗਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਪੇਸ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਨੂੰ ਵਸਾ ਲਿਆ ਹੈ तो गाँव को हो सकता ये सारी लीडरशिप की वेल्थ ये सारी लीडरशिप की ताकत इस ताकत नाल ही गुरु गोबिंद सिंह साहब सच्चे पातशाह जी ने मान दिता सी एक तो 1.25 लाख सुरजीत पात्र जी ने एक कविता लिखिया कहने लगा जो गम च बैठा सा इकल्ला सा जो गुरु गोबिंद सिंह याद आए 1.25 लाख हो गया था ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਅਗਾਂਹ ਤੋਂ ਅਗਾਂਹ ਚੇਤਨਾ ਵਧਾਉਂਦੇ ਜਾਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪਰਾਲੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕਿਸ ਪਰਾਲੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਸਰਨ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸਾਂਭਿਆ ਜਾਏ ਬਸ ਅੱਗ ਨਾਲ ਲਾਈਦਾ ਹੈ NCTU है XCTU है मकसद ये होना चाहिए कि जितने भी मैं खड़ा मैं कहा कि आग ना ला जितने भी मैं खड़ा के दसा के भरा यही काम कमा और मैं समझना है कि मेरे किसान भरावां ने 50 वास्ते फराक दिली के नाल एक मैं समझना कि बड़ी वधिया वैलकम किया कि जो पूसा वाली जिन्नी भी उन सारे सत श्री अकाल कहा गया तो सारे कहते चंगा होया नहीं कहना नहीं छुटना तो मैं समझना कि जागरूकता का असर है ये जी असी आदान प्रदान कर रहे हैं ये जो उदान है गुरु कृपा करे मेरा पंजाब तुहानू सब ने खुशहाली भरी इस विचार ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ चीज़ां लगियां उन्होंने कंट्रीब्यूट करने का यत्न करो तो तुम्हारे अंदर लीडरशिप जाएगी जी चंगियां वाली होएगी अजी दे राही तुसी अपने बच्चों को कमांड कर पाओगे समझोगे कि किहड़ा पहला दिन जो पापा को झूठ बोल रहा है किहड़ा पहला दिन जो मम्मा को मैं झूठ बोलने में मजबूर होया था मैं अपने बच्चे को मजबूर नहीं होने क्योंकि मैं हताश नहीं होऊंगा मैं हताश होकर झेल लिया पर मैं अगले दिन झेल नहीं दूंगा कि जतन जो लीडरशिप के सारे अंदर और बेयर होंगे बहुत बहुत धन्यवाद वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।